मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया? तुम ईमान के दावेदार हो, कर क्या रहे? जरा सोचो, अपने गरीबानों में झांको। तुम जो कुछ कर रहे हो वो तो ईमान के तकाजे पूरे नहीं हो रहे। तुमसे पहले भी एक उम्मत थी, उम्मत मुस्लिमा, वो थे यहूद। लेकिन उन यहूद का क्या हशर हुआ? जब उनके कौल और अमल में तजाद आ गया तो अल्लाह ताला का गज़ब उन पर नाज़िल हो गया। वो उस जगह से जो है हटा दिए गए, माजूल कर दिए गए और तुम्हें उस मकाम पर लाया गया। कहीं ऐसा न हो कि तुम भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चलो। मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया?